इसीलिए जापान के लोग मुझे काफी ज्यादा पसंद आते हैं। नंबर 1 देखो, जापान के लोग अपनी बसों को इतना ज्यादा एडवांस बनाते हैं, जब कोई महिला सवारी इनकी बसों में चढ़ती है और बस के अंदर कोई भी सीट खाली नहीं मिलती है, तो सिर्फ महिलाओं के लिए इस हिडन सीट को बाहर निकाला जाता है, जिस पर कोई भी महिला आराम से बैठकर अपना सफर पूरा कर सकती है। नंबर 2 देखो, जापान के नागासाकी में नालियों का पानी इतना ज्यादा क्लीन होता है कि वहाँ के लोग नालियों के साफ पानी में काफी सुंदर सुंदर मछलियों को छोड़ देते हैं। नंबर 3 देखो, जापान के पुलिस वाले कितने ज्यादा कूल होते हैं कि मेट्रो के अंदर इतनी ज्यादा भीड़ होने के